कन्नौज में राहत सामग्री वितरित की, कहाँ वितरित की, कैसे की? मान्यवर, आपको बताना चाहूँगा कि आज ही नहीं बल्कि लगातार आज ये तीसरा दिन है हम लोगों का। हम लोगों ने शुरुआत की थी आज से 3 दिन पहले और उस दिन से लगातार चाहे हमारे कलीम खां साहब जिलाध्यक्ष जी, यश दोहरे जी, विधायक हमारे कन्नौज पूर्व कल्याण सिंह जी, विधानसभा अध्यक्ष जी नेम सिंह, हसीब हसन और नूरुल चचा, राजेश पाल, तमाम पार्टी के तमाम जिम्मेदार नेता बराबर टोलियां बनाकर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के निर्देश पर कंटिन्यू गरीब लोगों के बीच में जाकर, ज़रूरतमंद लोगों के बीच में जाकर उनके आंसू को पोंछने का काम कर रहे हैं। जैसी भी मदद है, किसी को त्रिपाल मुहैया कराया जा रहा, किसी को राशन दिया जा रहा है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो प्रेस पे नहीं बोल सकते। तो जैसी जिसकी मदद है, समाजवादी पार्टी के सब जिम्मेदार नेता लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष के निर्देश पर बराबर कर रहे हैं। आज उसी क्रम में ये मेहंदी घाट स्थित कासिमपुर, बक्सीपुरवा गांव में लमसम कासिमपुर में 40 परिवार ऐसे हैं जो पूर्ण रूप से प्रभावित हैं और बक्सीपुरवा में लमसम 45 के आसपास ऐसे परिवार हैं जो पूर्ण रूप से प्रभावित हैं। मानवर, सबसे बड़ी विडंबना ये है कि जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, जो सत्ता में 8 साल 9 साल से मलाई चाट रहे हैं, ऐसे लोग गरीब के साथ गलत व्यवहार कर रहे हैं। परेशान वाले लोगों को अरे कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। हम किसी का नाम नहीं लेना चाहेंगे, ऐसी ऐसी चीज़ें बांट रहे हैं जिससे क्या उसका पेट भर जाएगा। फोटो खिंचाने का शौक़ है तो कुछ बढ़िया चीज़ लेकर जाओ। मैं उनसे अनुरोध करना चाहता हूँ विनम्रतापूर्वक कि गरीब के साथ मजाक न करें, ना दें वो अच्छा है। और सरकार से अपील करना चाहता हूँ कि भरसक जो मदद हो सके कन्नौज में करने का काम करें। सरकार तो दावे काफ़ी कर रही है, उसको लेकर क्या दिख रहा है आपको? सरकार के दावे जो भी है हकीकत, आप लोग परसों हम लोग गए थे तब भी आप लोग थे, उससे 1 दिन पहले गए थे तब भी आप लोग थे। क्या कहीं आप कल यहाँ कन्नौज में सरकार के लोग घूम रहे थे, आपने वो भी देखा? अगर कहीं किसी ने दिया हो, कुछ किया हो तो हमें तो नहीं जानकारी। अगर जानकारी हो तो वो आप लोगों को आज ज़रूर हमें सुनने को मिला है कि कुछ लोगों को कुछ दिया गया। क्या दिया गया हमें नहीं पता। तो हम उनसे विनम्रतापूर्वक अनुरोध करना चाहते हैं, हम और आप दोनों लोग मिलकर इस समय जो दुख की घड़ी है उसमें एक साथ रहकर इनकी मदद करो और जब राजनीति का समय आएगा तब राजनीति हम लोग कर लेंगे।